हेलो बच्चों। अरे ये देखो कितनी अच्छी डॉल है। वाह वाह वाह। ओ नो, ये काऊ को क्या हो गया? चलो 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 आप खड़े हो जाओ। आपको क्या हो गया? आप क्यों लेट गए? चलो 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 चलो। ओ नो, इसको तो खड़ा ही नहीं होना है। ओ वाह, ये तो खड़ी हो गई। ओ ये देखो हल्क हल्क करे, ये डंपर के ऊपर बैठा है। चलो चलो इस डंपर को लेके चलते हैं। चलो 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 चलो। टोनो ना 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 टोनो ना ना ना। हटो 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 हटो। बस बस बस, आप क्या कर रहे हो इधर? हटो हटो। ओ ये बच गए। चलो चलो चलो। टोनो ना ना ना। अरे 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 किसान भाई, ये आपको क्या हो गया? खड़े हो जाओ। आप इधर क्या कर रहे हो? अरे ये देखो ये देखो। अरे अरे एक और किसान भाई। ओ वाह, आप क्या गाय को चरा रहे हो? चलो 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 चलो। गाय गाय, आपको घर जाने का टाइम हो गया। चलो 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 चलो। अरे अरे किसान भाई, ये क्या कर रहे हो? आपने गाय के बच्चे को गिरा दिया। आपको शर्म नहीं आती है क्या? राम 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 राम। आपको शर्म नहीं आती है? आपने गाय को बच्चे को गिरा दिया। अरे अरे ये देखो, वाओ क्रेन रेड एंड व्हाइट कलर की। ओ वाओ, चलो चलो इसको लेके चलते। लो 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 लो। अरे नहीं बच्चों, क्रेन ऐसे बस नहीं करती है। आपको नहीं पता है क्या? आपको आता भी नहीं है कुछ भी। जाओ पहले सीख के आओ। टो नो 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 टो नो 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 नो। अरे अरे बच्चों, ये देखो इसके तो व्हीकल्स गायब हैं। ओ नो। अरे अरे, इसके व्हीकल्स कौन ले गया? डॉल डॉल, क्या आपने इसके व्हीकल्स लिए हैं क्या? नहीं, मैंने नहीं लिए। ओ नो, अब ये बच्चों को स्कूल से लेने कैसे जाएगी? चलो चलो जल्दी जल्दी इसके व्हीकल्स ढूंढने होंगे। चलो चलो चलो। अरे ये क्या है? चलो इसको चला के देखते हैं। जल्दी जल्दी करो, जल्दी जल्दी। चलो चलो बच्चों, इसको चला के देखते हैं ये क्या है। ओह वाह, ये तो घर बनाते हैं वो वाली मशीन है जिसमें सीमेंट मिक्स होती है। वाह, चलो चलो हम भी इसमें सीमेंट को मिक्स करके देखते हैं। चलो जल्दी, चलो चलो जल्दी जल्दी इसको चालू करो जल्दी। ओह वाह, बंद कर दो बंद कर दो। अरे ये क्या किया आपने? तो इसमें मिट्टी डाल दी सारी। ओह नो, इसमें पानी डालना तो भूल ही गए। ओह नो, ये देखो बच्चों, इस रैबिट को क्या हो गया? और ये तो रेगिस्तान में क्या कर रहा है? चलो चलो जल्दी जल्दी इसको खड़ा कर देते हैं। जल्दी जल्दी खड़े हो जाओ। अरे लगता है इसका मन नहीं है खड़े होने का। जल्दी जल्दी खड़े हो जाओ। ओह वाह, ये देखो हेलीकॉप्टर। अरे रेगिस्तान में तो ऊंट भी है। ओह वाह, अरे रेगिस्तान में हेलीकॉप्टर भी मिलता है क्या? ओह नो, ये देखो बच्चों, ये आयरन मैन की गाड़ी को क्या हो गया? अरे इसके सारे पहिए कौन ले गया? ओह नो, अब ये गाड़ी कैसे चलाएगा? अरे ये देखो, ये भी सुपर हीरो है लेकिन इस ट्रैक्टर की ट्रॉली के ऊपर बैठा है। लेकिन ट्रैक्टर कहाँ है? ओह नो, चलो चलो जल्दी जल्दी ट्रैक्टर को लेके आना होगा। यहाँ कितने सारे लोगों की हेल्प चाहिए। ये देखो बच्चों, ट्रैक्टर आ गया। चुक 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 चुक। ओह वाह, अभी ये इस आयरन मैन की गाड़ी को अपने साथ लेके जाएगा जिससे हम इसको रिपेयर करने के लिए दे सकें और इसके व्हीकल्स को हम जॉइंट कर सकें। चलो चलो जल्दी जल्दी। टू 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 टू। ये देखो बच्चों, ट्रैक्टर ने आयरन मैन की गाड़ी को अपने साथ बांध लिया है। चलो चलो अब हम इसको लेके चलते हैं। चलो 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 जल्दी जल्दी जल्दी। चुक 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 चुक। वाओ, चलो जल्दी। अरे अरे, तुम अपने साथ मिट्टी को कहाँ लेके जा रहे हो? ओह नो, अरे अरे इधर देखो बच्चों। ओह नो, इधर तो लायन है। भागो भागो भागो, मुझे तो लायन से बहुत डर लगता है। भागो जल्दी बच्चों। ये देखो बच्चों, लायन के डर की वजह से ट्रैक्टर ने भी यू टर्न ले लिया है। चलो अब हम इसको इसी रास्ते लेके चलते हैं। चलो टू डो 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 डो। ओइन ओइन, ये क्या हो गया? ओह नो, अरे अरे ये देखो बच्चों, ये तो महिंद्रा ट्रैक्टर है लेकिन इसकी ट्रॉली तो गायब है। अरे अरे मुझे याद आ रहा, ये रहा इसकी ट्रॉली। चलो चलो इसको जल्दी से फिक्स कर देते हैं। चलो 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 चलो। सुपर हीरो आप इस ट्रैक्टर के ऊपर बैठ जाओ। आप इस ट्रैक्टर को चला लेना। चलो जल्दी जल्दी बैठ। चलो चलो बच्चों, जल्दी जल्दी इसको फिक्स कर दो। चलो चलो चलो। अरे ये तो फिक्स ही नहीं हो रहा है। जल्दी करो ना, क्या कर रही हो आप? चलो चलो चलो,
चुक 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 चुक। ओह नो, ये तो सभी एनिमल्स के ऊपर चढ़ गया। ओह नो, ये क्या किया आपने सुपर हीरो? आपको शर्म नहीं आती? राम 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 राम। ये देखो बच्चों, ये क्रेन आ गई है और ये इस क्रेन का मालिक है। ये देखो बच्चों, जेसीबी भी आ गई है। लगता है इस किसान ने अपने सभी एनिमल्स और पेड़ पौधों को बचाने के लिए जेसीबी को बुलाया है। चलो चलो जल्दी जल्दी ट्रैक्टर को बुलाओ। ट्रैक्टर को, कहाँ है ट्रैक्टर भैया? ये देखो बच्चों, ट्रैक्टर भैया भी आ गए। चुक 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 चुक। जल्दी चलो, जल्दी जल्दी जल्दी। यहाँ कितने सारे एनिमल्स जख्मी हो गए हैं। चलो चलो, इनकी हेल्प करनी होगी। जल्दी जल्दी चलो चलो चलो। अरे अरे, ये देखो बच्चों, ये जेसीबी भी खराब हो गई है। ये भी किसी काम की नहीं है। कौन लेके आया था इसको? कोई बात नहीं, हम एनिमल्स को अपने हाथों से ही उठा के इस ट्रैक्टर में रख देते हैं, इनको हम डॉक्टर के पास लेके जा सके। चलो चलो जल्दी करो, जल्दी करो। ये देखो बच्चों, सभी पौधों को सही से लगा दिया है और ये देखो यहाँ पे एनिमल्स को भी लोड कर लिया है। चलो चलो जल्दी जल्दी इसको लेके चलते हैं। चुक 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 चुक। अरे अरे ट्रैक्टर भैया, क्या कर रहे हो आप? जल्दी जल्दी चलो ना। चुक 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 चुक। अरे कितना टाइम लगाते हो आप चलने में? जल्दी चलो। अरे अरे, ये देखो बच्चे, ये ट्रैक्टर भैया किधर जा रहे हैं? अरे इधर तो ऑटो भी है। अरे अरे, इधर तो डंपर भी है। ओ नो, ये चैन बना के किधर जा रहे हैं? चलो चलो जल्दी जल्दी पूछते हैं, ये किधर जा रहे हैं चैन बना के? ट्रैक्टर भैया आप किधर जा रहे हो इन सभी को लेके? ओंक ओंक। ये देखो, ये ट्रैक्टर भैया इन सभी हेलीकॉप्टर्स को किधर लेके जा रहे हैं? अरे अरे रुको रुको, ये हेलीकॉप्टर तो मुझे दे दो, मैं उड़ाऊंगा इनको। बुम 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 बुम। अरे अरे, ट्रैक्टर भैया आप किधर जा रहे हो? अरे इस ट्रैक्टर की ट्रॉली में तो हेलीकॉप्टर्स भी हैं। चलो चलो, इनको मैं उड़ाऊंगा। बुम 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 बुम। चुक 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 चुक। अरे अरे, इधर तो ब्लू कलर का हेलीकॉप्टर भी है। वाह वाह, ये देखो बच्चों, कितना अच्छा लग रहा है। ये चैन बना के किधर जा रहे हैं पता नहीं। चलो चलो। अरे ये कौन है? ये देखो बच्चों, ये तो रोड रोलर है। चलो चलो, इससे हम जल्दी से इस मिट्टी को सही कर देते हैं। चलो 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 चलो, जल्दी जल्दी सही कर दो। वाह, देखो देखो कितना अच्छा लग रहा है। चुक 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 चुक। अरे ये कौन है? लगता है इस चीटे भाई को भी सवारी करनी है इसके ऊपर। ये देखो बच्चा, और ये देखो बच्चों, ये किसान भैया इस खेती की रखवाली कर रहे हैं। अभी सभी जानवरों ने इनकी खेती को खराब कर दिया था। किसान भैया आप रखवाली कीजिए इन सभी की। ओके। अरे अरे, ये किसान भैया क्या कर रही है? लगता है ये इन गाय को घर पे ले जा रहे हैं। चलो चलो, हम इनकी मदद कर देते हैं। है हुर, है हुर। चलो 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 चलो। हुर, है हुर। ये देखो बच्चों, ये हॉर्स पता नहीं ये किधर जा रहा है। चलो चलो, मैं अपनी डॉल को इसके ऊपर बिठा देता हूँ। ये रही मेरी डॉल, कितनी क्यूट है ना। चलो चलो बच्चों, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलो चलो, मैं जल्दी से अपनी इस डॉल को इसके ऊपर बिठा लेता हूँ। बैठ जाओ आप जल्दी से हॉर्स के ऊपर। अरे इसको तो बैठना ही नहीं। ये देखो बच्चों, डॉल ने तो मना कर दिया बैठने से। अरे नहीं डॉल, क्या आपको डर लगता है क्या? हाँ हाँ, मुझे डर लगता है। और नो, चलो कोई बात नहीं, मैं इस किसान को ही लेके चलता हूँ, ये बहुत थक गया है। चलो। थैंक यू बच्चों, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलो चलो, अब इस डॉल को मैं अपने घर पे छोड़ देता हूँ, क्योंकि शाम हो गई है और शाम को तो घर पे रहना चाहिए। ये देखो बच्चों, अरे अरे, इस गाय को किसने गिरा दिया? चलो चलो, मैं इस गाय को भी खड़ा कर देता हूँ। ये देखो बच्चों, गाय भी खड़ी हो गई, लेकिन इसका बछड़ा तो गायब है। ओह नो, इसका बछड़ा किधर है? ओह वाह, ये रहा बछड़ा। चलो चलो जल्दी जल्दी आप अपने माँ के पास जाओ। ये देखो, ये देखो बच्चों, गाय भी खुश हो गई है। वाह।